मैजिक 106.4 पर। बार्गेन भावेश। हेलो हेलो एचडी इलेक्ट्रॉनिक्स। मेरे को वो ना खाना गरम करने का डिब्बा चाहिए। डिब्बा? अरे वही जिसमें खाना घाघरे जैसा गोल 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 घूमता है। सर उसको माइक्रोवेव ओवन बोलते हैं, ओवन। तमे तो बहुत स्मार्ट छो बेन। वो ओवन का जरा भाव बताना। सर बेस्ट मॉडल जो है हमारे पास वो 21 लीटर का है, वो 13,500 का है। रात का खाना गरम करने के लिए इतना पैसा? सर ये यूनिक प्रोडक्ट है, वो नासा के साइंटिस्ट है ना, इसकी टेक्नोलॉजी उन्होंने बनाई है। बेन रॉकेट नहीं उड़ाना है, दाल ढोकली गरम करने का है। सस्ता वाला बताओ नहीं। सर सस्ता वाला चाहिए ना तो एक 3,000 वाला। ये हुई ना बात, ये मेरे बजट में है। पर इसमें 2 किलो फाफड़ा जलेबी तल के निकलेगा ना। सर माइक्रोवेव में ना फ्राई नहीं होता है। वो नासा वाला क्या डांडिया खेल रहा है? हाँ? उनको बोलो ना फ्राई वाला बनाने को। हेलो बेन, हेलो। ओनली ऑन मैजिक 106.4। जी ले जरा।